बस चंगा नजर आता है पहले भैया बढ़िया तो ना दिलो पूरा आंदा पा अकबर इस तरह से था कुछ रेड बल्ली नहीं दे क्या हाँ तो ना
नाल कर लो दिखा दिखो करो उनके करो पूरी दिखा दो बस तो स्टॉप कर लो नाल बिल्कुल क्लियर ना करो चल रखना अच्छी तरह दिखा जाता है तो आपने मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना है ये जो इंजन में मसला बना है इसमें क्या मसला हो सकता है, ये मसला किस वजह से बना है। लाइनर भी इसी तरह से ये ख़राब हुआ है, ये देखें लाइनर भी ख़राब हो चुके हैं और ये दूसरा लाइनर ये भी ख़राब हो चुका है। ये देखें एक्शन देखें किस तरह से हो गई है, गर्म हुआ है, इतना ज़्यादा ओवर हीट हुआ है। इस तरफ देखें आप, ओके। तो 5 नंबर की कंडीशन आप देख सकते हैं किस तरह से ये ओवर हीट हुआ है। ये देखें बहुत ज़्यादा ये गर्म हुआ है और ऊपर से ये पिघल गया है, ये कमाल है।